आज हम थोड़ा रेलवे की जानकारी लेते हैं। रेलवे की जानकारी में मतलब कौन सी ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलती है और कितनी की स्पीड है उसकी, है ना, कितनी स्पीड से चलती है। वंदे भारत एक्सप्रेस 180 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब 1 घंटा में 180 किलोमीटर के चाल से चलती है। अब बताओ, जब हमारे सामने कोई 70, 75, 65, 70 मारुति लेकर के चलता है तो कितना धूल मिट्टी उड़ाते हुए चलता है ना। हम कहते हैं बहुत तेज चल रहा है, जैसे ऐसे चल रहा है जैसे उड़ के इसको कहीं जाना है। लेकिन वो वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो 180 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। अब गतिमान एक्सप्रेस है, 2 नंबर पे गतिमान एक्सप्रेस है, वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। तेजस एक्सप्रेस है, तेजस एक्सप्रेस 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती है। अब न्यू दिल्ली से मुंबई जाने के लिए राजधानी एक्सप्रेस है, राजधानी एक्सप्रेस है ना, न्यू दिल्ली से बन के और मुंबई से बन के न्यू दिल्ली के लिए चलती हैं। तो ये राजधानी एक्सप्रेस 160 किलोमीटर प्रति घंटा, 160 किलोमीटर प्रति घंटा। तो अब तक वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वही आगे चल रही है, मतलब उसी का सबसे ज़्यादा स्पीड है। न्यू दिल्ली से मुंबई के लिए राजधानी एक्सप्रेस 160 किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद से सियालदह एक्सप्रेस है, सियालदह देहरादून, सियालदह से देहरादून के लिए, तो सियालदह देहरादून नाम है उसका, सियालदह देहरादून एक्सप्रेस है 156 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। तो स्पीड मतलब अभी ज़्यादा ही है ना। तो जब हमारे सामने से कभी कभी कोई 35, 40, 45, 50, 60 की स्पीड से भी चलता है तो लगता है कि बहुत स्पीड चल रहा है, इतना स्पीड नहीं चलना चाहिए। लेकिन ये ट्रेन है और ये रेलगाड़ी जो है, रेलगाड़ी को हम शुद्ध हिंदी में क्या कहते हैं, उसका शुद्ध हिंदी में नाम क्या है ये तुम लोगों को पता नहीं होगा। तो रेलगाड़ी को कहते हैं लौह पथ गामिनी, है ना, लौह पथ गामिनी मतलब लोहे के रास्ते पर चलने वाली गाड़ी। तो लोहे की गाड़ी वही है, उसकी पथ है जो लौह पथ है। तो लौह पथ गामिनी होती है जो रेलगाड़ी को कहते हैं। और ये रेलगाड़ी इतनी स्पीड से चलती है, सियालदह एक्सप्रेस है, सियालदह देहरादून एक्सप्रेस जो है वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। उसके बाद मुंबई एलटीटी, मुंबई एलटीटी निजामुद्दीन के लिए आती है। तो निजामुद्दीन के लिए जो आती है उसका नाम है एसी एक्सप्रेस। क्या नाम है? एसी एक्सप्रेस। ये 150 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। क्या नाम है इसका? एसी एक्सप्रेस। कहाँ से आती है? मुंबई एलटीटी से निजामुद्दीन के लिए आती है। अब हावड़ा राजधानी, हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस, हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस, हावड़ा कहाँ है? कलकत्ता में। कलकत्ता में हावड़ा है, हावड़ा पुल के नाम से भी जाना जाता है वहाँ, कलकत्ता में हावड़ा पुल है। और ये एक्सप्रेस 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। तो ये भी स्पीड है। सबसे ज़्यादा कौन था? वंदे भारत 180, गतिमान एक्सप्रेस 160 किलोमीटर प्रति घंटा, तेजस एक्सप्रेस 160 किलोमीटर प्रति घंटा, राजधानी एक्सप्रेस जो न्यू दिल्ली से मुंबई के लिए चलती है तो 160 किलोमीटर प्रति घंटा, सियालदह एक्सप्रेस है, ये सियालदह देहरादून एक्सप्रेस है 156 किलोमीटर प्रति घंटा। और मुंबई एलटीटी निजामुद्दीन के लिए जो आती है एसी एक्सप्रेस 150 किलोमीटर प्रति घंटा। हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस, हावड़ा कलकत्ता के लिए, तो कलकत्ता राजधानी एक्सप्रेस जो है वो 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। उसके बाद प्रयागराज एक्सप्रेस 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है और ये 130 किलोमीटर प्रति
रफ्तार से चलते हुए ये निकलती है। तो इस तरह से रेलवे के ये क्या है, स्पीड है। स्पीड है जो रेलवे में रेलगाड़ी की स्पीड है कि ये कितने स्पीड से चलती है। तो वंदे भारत जो है ना वो सबसे ज़्यादा है। कितना है? वंदे भारत 180 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने वाली रेलगाड़ी है। यानी कि वो यातायात के साधन जो है फास्ट पहुंचाने वाली, जल्दी वहां तक पहुंचाने वाली है, और जो 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती हुई और अपने सफ़र को तय करती है।